पोलन एलर्जी जो कि मौसमी बहार के अंदर काफ़ी कॉमन पाई जा रही होती है, जिन अफराद का इम्यून सिस्टम काफ़ी ज़्यादा वीक होता है, उनमें पोलन एलर्जी की प्रॉब्लम काफ़ी कॉमन होती है। तो ऐसे में आप एक होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे जिसका नेम है अर्सेनिकम आयोडियम। इस मेडिसिन के यूज़र से आपकी पोलन एलर्जी की कंडीशन कम्प्लीटली क्योर हो जाएगी। ये पोलन एलर्जी की कंडीशन में जो आपको रिनाइटिस की प्रॉब्लम पाई जा रही होगी, नाक के अंदर काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन फील होगी या स्नीजिंग बार बार रहेंगी और स्नीजिंग ज़्यादा होने से कंडीशन और ज़्यादा वर्स होगी, ये तमाम तर सिम्टम्स इस मेडिसिन से आपकी क्योर हो जाएंगे। इसको 30 पोटेंसी के अंदर आपने इस्तेमाल करना है। इसके 5 कतरे 1 कप पानी में डालकर दिन में 3 मरतबा आपने इस्तेमाल करने होंगे।